तो हेलो गाइस, तो हम आपको दिखाएंगे हमारे घर में एक चीज़ नया फल आया है। जो देखिए, ये देखिए नया फल, ये देखिए, इसको बोलते हैं बरहर। नया फल है और ये देखिए बाहर से लेके आए हम खरीद के। इतना सुंदर है ये। हमेशा जब भी आम का सीजन रहता है तभी होता है, ये साल में एक बार ही होता है। तो देखिए सब पक्के हैं और देखिए इसके अंदर कैसा रहता है, ये दिखाते हैं आपको। देखिए ये कितना स्वीट्स है, देखने में बहुत मीठा रहता है।